दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ स्नाइपर 3D शूटिंग गेम। तो दोस्तों इस गेम में आपको अलग अलग मिशन मिल जाएंगे, जैसा कि आप देख रहे हो। यहाँ पे आपको अलग अलग गन जो है शूटिंग करने के लिए मिल जाएगी। चलो स्टार्ट करते हैं आज का मिशन। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल। इस गेम खेलने के लिए इसमें सबसे ज़रूरी है हेड शॉट। हेड शॉट बोले तो ये वन जस्ट वेट एंड हेड शॉट। भाई हमने ये जो दो बंदे और बचे हैं इनको भी हेड शॉट से उड़ाना है, और हमारे पास अभी एक बंदा बचा है, इसको भाई हेड शॉट से उड़ाएंगे, नहीं तो ये हमें किल कर देगा। और लो भाई हेड शॉट करने का टाइम बीट 8। मिशन हमारा कंप्लीट हो चुका है।